ये कोई जलावा नहीं है, ये है 100% सच्चाई। चंद्रा जनरेटर्स के सभी इंजनों का मेजर ओवरऑल किया जाता है। नए लाइनर, नए पिस्टन डाल के पूरे इंजन को तैयार किया जाता है। ये जनरेटर जो ये इंजन तैयार हो रहा है किर्लोस्कर का 62.5 kVA के लिए 4R1040। पूरा का पूरा इंजन जो है रिफर्बिश हो रहा है, बिल्कुल ब्रांड न्यू सामान के साथ। सारा ओरिजिनल मटेरियल लग रहा है इसके अंदर, सभी ओरिजिनल सामान लग रहा है और बिल्कुल ओरिजिनल की तरह फिटिंग हो रही है। एक एक चीज़ का विशेष ध्यान रख के ही इंजन बनाया जा रहा है। देख सकते हैं आप, बिल्कुल हर तरीके से बिल्कुल उम्दा क्वालिटी की इसमें चीज़ें लगाई हैं। सारा सामान इसमें ओरिजिनल लगाया गया है। पूरे इंजन की शीशे की तरह सफाई की गई है, बिल्कुल शीशे की तरह चमकता हुआ इंजन बनकर तैयार होने वाला है। ये हमारा किर्लोस्कर का 4R1040 बन रही है हमारे साथ हमारे चैनल पे, चंद्रा जनरेटर्स पे। ये हकीकत दिखाते हैं हम लोग, सच्चाई दिखाते हैं इस चैनल के माध्यम से।